Hello, welcome to Arvind Singh Academy. We are going to discuss today about some basic concept of chemistry. You know, the chemistry is very, very important subject, and this is all around us. Their presence can be felt all around us, even inside or outside of the body. Everything which is around us, even this shirt, is made here, that some chemical is being used. Even we dye the hair, there's some chemical is used. Even the things, bottle, water bottle, which is in before me, that is also there is a chemistry, because this water bottle is made of something, polymers, plastics. All these are chemistry. So chemistry is very, very important in our everyday life, and that is why it is called queen of science. It is a central location of science where all the other science can be correlated. Other area of the science can be correlated, whether it is a physics, whether it is a biology, whether it is a geology, whether it is a medicine, whether it is a industrial chemistry or analytical chemistry. Anything which you think of that cannot be complete directly or indirectly, this is related to the chemistry. Even we are using the fuels, that is also a chemistry, where the composition of different type of petrochemicals and different type of inflammable agent combined together, and they are forming one of the things which can be take place in the combustion. So anyway, chemistry ke bare mein jo kuch bhi hum baat kar rahe hain, ye sab chemistry ke alag alag jo hamare aas paas hai वो सब, और जो बाहर है वो भी कहीं ना कहीं केमिस्ट्री से रिलेटेड है। केमिस्ट्री क्या है? अब सवाल ये है कि केमिस्ट्री है क्या? तो केमिस्ट्री ऐसी चीज है, जैसा कि हमने नाम लिया, इससे आपको पता चल रहा होगा कि हमने कहा पेट्रोकेमिकल, ये कंपोजिशन है, कई सारी चीजें इसमें मिली हुई है, इसमें मीथेन मिला हुआ है, इसमें और भी चीजें मिली हुई है, इसमें कार्बन मिला हुआ है, इसमें अलग चीजें, तो इसका मतलब है कि एक भी एक हाइड्रोकार्बन है, तो उसमें भी कुछ ना कुछ कार्बन होगा, हाइड्रोजन होगा, और ये मीथेन अगर हम कह रहे हैं तो वो भी कार्बन और हाइड्रोजन का एक मिक्सचर है। अगर हम वुड की बात कर रहे हैं तो ये भी कंपोजिशन है, चारकोल की बात कर रहे हैं वो भी कंपोजिशन है, हम प्लास्टिक की बात कर रहे हैं वो भी कंपोजिशन है, एक स्ट्रक्चर है। तो केमिस्ट्री जो है वो क्या है? वो एक स्ट्रक्चर है, एक कंपोजिशन है जिसके बारे में हमें सीखना है, स्ट्रक्चर एंड कंपोजिशन। सो केमिस्ट्री इज द ब्रांच ऑफ साइंस which deals about the structure and composition of things, composition of material, composition of things, right? So we can write here about the chemistry, that chemistry is the branch of science. We can write it, the chemistry is, what is chemistry? So chemistry is the branch of science. Let me write this, chemistry is the branch of, it is the branch of science, branch of science which deals with structure, composition and composition of structure, composition and properties of matter. Properties of matter, right? It also deals with changes of matter and the rule by which this changes govern. मतलब ऐसी रूल जिससे ये चेंज को गवर्न किया जा सकता है, उस रूल के बारे में भी केमिस्ट्री बात करता है। तो केमिस्ट्री है क्या? व्हाट इज केमिस्ट्री? इफ समवन वांटेड टू नो दैट व्हाट इज केमिस्ट्री देन आई कैन राइट इट, वी कैन राइट इट एंड वी कैन टेल यू दैट यस, केमिस्ट्री इज समथिंग, ब्रांच ऑफ साइंस व्हिच डील्स विद द, व्हाट डील्स विद स्ट्रक्चर,
composition and properties of matter. So these are the three basic important thing which chemistry deals with: a structure, composition and properties of matter. Not only this, but it also, because matter is not usually changes from one form to another form, and the things changes from one form to undergo in changes. So the changes takes place, so it deals with the changes of matter, undergoes the changes of matter, but rules on which this changes takes place, the rules which govern this changes, that also we need to understand, that we also need to understand, right? The rule that govern the changes, that rule is called, basically that rule is called the law of chemical combination. Laws of chemical combination. Chemical combination. What this law tells us? This law under which the changes takes place, that is called law of chemical combination. In this law, it determines or it deals with the number of molecules of a particle takes place in chemical combination, right, and their output as well, the proportion in which they will combine together, and also the proportion in which they can combine, the proportion in which one molecule of a substance can combine with other, of a substance can combine with others, combine with others. So this is what, you know, so this is what all about the chemistry. Chemistry is the branch of science which deals with the structure, the composition and properties of matter. I hope you got it. Now, what is the role of chemistry and branch of chemistry? So chemistry is, as I told you, this is a queen. Why this is called a queen? Because if I think about the chemistry is directly related to biochemistry. It is directly related to biochemistry. Have you heard about biochemistry? Yes, definitely you have heard about the biochemistry. This is another branch in which the education we are now taking the degree till MSc and research takes place. So biochemistry is another directly correlated branch of chemistry. Chemical physics is another correlated branch. Biology is also related to chemistry. Geology is related to chemistry. Geochemistry is directly related to physics, in which atoms and modern physics and some other part of the physics can be directly linked with chemistry. And physics related to math, so indirectly chemistry related to math as well. Isko bhi piche nahi choda. Physics related to astronomy, so astronomy is branch of physics. So here also it can be dealt with chemistry directly or indirectly, they can be related. Apart from that, chemistry is directly related to medicine. Medicinal chemistry can be also studied. And thereafter, we can also think that there is a industrial chemistry. In industrial chemistry, we can have also analytical chemistry, that is also here we deal with the different type of composition and salt analysis and all. So this is a chemistry can be correlated directly and indirectly with all other branch of science. So that is why it is called queen of science. इस तरह से हम इसे क्वीन ऑफ साइंस कहते हैं, क्योंकि ये सारे में जुड़ा हुआ है कहीं ना कहीं डायरेक्टली, और चूंकि ये कहीं ना कहीं सब में जुड़ा हुआ है, इसे मेडिसिन में हमारी जो अभी केमिस्ट्री का यूज हो रहा है, स्पेशली आप देखे होंगे जो भी मेडिसिन का दुकान होता है वहां पे लिखा होता है केमिस्ट, यू नो. So chemists means what they know the chemical composition of the different medicines, and that is why they are called chemists. In companies where the like Ranbaxy and all other medicinal company,
where this Cipla and all other Ranbaxy, there are so many company, German Remedy and इस तरह की बहुत सारी कंपनी है जिनके दवाइयां बनती है, तो उनके यहाँ जो रिसर्च लैब होता है वहां पे केमिस्ट की अपॉइंटमेंट होती है, जिनको की केमिस्ट्री के रिएक्शंस के बारे में, केमिकल कंपोजिशंस के बारे में और उनके आउटपुट के बारे में अच्छी नॉलेज होती है। तो इस तरीके से केमिस्ट्री जो है वो बाकी सारे सब्जेक्ट में भी कहीं ना कहीं डायरेक्टली लिंक्ड है, और कुछ सब्जेक्ट में डायरेक्टली अगर लिंक नहीं है तो इनडायरेक्टली लिंक्ड है। तो केमिस्ट्री जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है, और इसको हम कह सकते हैं कि ये क्वीन ऑफ साइंस है, राइट। सो अब इसके बारे में अब हम और डिटेल थोड़ा सा सीखें कि इसका रोल और स्कोप क्या है। स्कोप की बात करें तो इसका स्कोप तो बहुत वाइड है, अलग अलग जैसे कि सब्जेक्ट से रिलेटेड है तो अलग अलग इसका स्कोप भी होगा। ऐसा नहीं है कि इसका स्कोप किसी पर्टिकुलर फील्ड में होगा और दूसरे पर्टिकुलर फील्ड में नहीं होगा। So we will learn about the scope of this chemistry, what are the scope in present scenario, and how this can be chemistry can be used in other fields for development, for health, for environment, for sanitation, like directly we can have a relationship of environment with chemistry and biochemistry, biodegradable substance and bio non-degradable substance. ये सब चीजें आपने सुना होगा, ये सब के सब कहीं ना कहीं chemistry से related है। तो ये कैसे related है और इसका scope क्या है? Chemistry is very important in our life, so we need to understand the scope of chemistry in our everyday life, how it will be helpful to meet all our requirements of health, food and even defense or even everyday life, use of articles of everyday life, जो रोज की रोजमर्रा की हमारी जरूरतें हैं उसको पूरा करने में केमिस्ट्री किस तरह से हेल्पफुल है, ये हम समझने की कोशिश करते हैं। और आइए समझते हैं कि केमिस्ट्री का हमारे एक्चुअल लाइफ में रोल क्या है। सो स्कोप एंड रोल ऑफ केमिस्ट्री इन आवर एवरीडे लाइफ, स्कोप एंड इम्पोर्टेंस ऑफ केमिस्ट्री, आई कैन राइट हियर इम्पोर्टेंस एंड स्कोप ऑफ और केमिस्ट्री, केमिस्ट्री इन आवर एवरीडे लाइफ, दिस इज व्हाट। फर्स्ट ऑफ ऑल जैसा कि मैंने कहा कि केमिस्ट्री इट मीट ऑल आवर रिक्वायरमेंट्स, केमिस्ट्री मीट ऑल आवर रिक्वायरमेंट्स, रिक्वायरमेंट्स ऑफ एवरीडे लाइफ, ऑफ एवरीडे लाइफ, लाइफ लाइक फॉर एग्जाम्पल आप कहेंगे ऐसा कैसे है, ऐसी क्या है, जैसे फूड, ये हमारी सबसे बेसिक नेसेसिटी है, वो केमिस्ट्री इसमें बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है। हेल्थ, राइट, इन्वायरमेंट, इसमें भी केमिस्ट्री इन्वॉल्व है, राइट, एनवायरमेंट, हेल्थ, मेडिसिन उसी में आएगा, हेल्थ, एनवायरमेंट, फूड, ये सब जो है वो केमिस्ट्री के कहीं ना कहीं ये डायरेक्टली इन्वॉल्व है। सबसे पहले अब इसकी बारी बारी से स्टडी करते हैं कि कैसे। इन फूड सप्लाई, पहला ये देखते हैं कि फूड सप्लाई में केमिस्ट्री क्या रोल करता है। आपको पता है कि जिस तरह से पॉपुलेशन लगातार बढ़ती जा रही है उस तरह से फूड की रिक्वायरमेंट भी बढ़ती जा रही है, और फूड की रिक्वायरमेंट बढ़ती जा रही है तो फूड सप्लाई करने की जो जिम्मेदारी है वो क्रॉप कल्टीवेशन करने वालों पे है, और यानी पीजन पे है। तो ये लोग क्या करते हैं कि ये क्रॉप को मैनीफोल्ड, जो आउटपुट है, यील्ड है, जो प्रोडक्शन है, उसको कई गुना करने के लिए फर्टिलाइजर का इस्तेमाल करते हैं। अब कौन से ऐसे फर्टिलाइजर है जिससे का इस्तेमाल करके फूड को जो क्रॉप है उसकी प्रोडक्शन को कई गुना बढ़ाया जा सकता है, मैनीफोल्ड किया जा सकता है। लाइक सम इम्पोर्टेंट फर्टिलाइजर्स कैन बी यूज फॉर फूड एंड वेजिटेबल, वेजिटेबल एंड ऑयल एंड इवन क्रॉप प्रोडक्शन कैन बी इंक्रीज्ड, और यूरिया, नाम सुना है, यूरिया है, अमोनियम नाइट्रेट है, अमोनियम नाइट्रेट, अमोनियम नाइट्रेट, तो इन फूड सप्लाई यूज ऑफ यूरिया, यूरिया, कैल्शियम सुपर फॉस्फेट, कैल्शियम सुपर फॉस्फेट, फॉस्फेट, राइट, एंड अमोनियम सल्फेट,
अमोनियम सल्फेट, सोडियम नाइट्रेट नाइट्रेट, ये सब इस्तेमाल करके एटसेट्रा हम फूड और वेजिटेबल के प्रोडक्शन को या अदर क्रॉप के प्रोडक्शन को कई गुना बढ़ा सकते हैं। तो ये सब जो है ये कैल्शियम सुपर फॉस्फेट, कैल्शियम सुपर फॉस्फेट एंड अमोनियम सल्फेट, सोडियम नाइट्रेट, ये कुछ जो फर्टिलाइजर है इससे यूजिंग दिस वी कैन इंक्रीज द यूजिंग दिस फर्टिलाइजर यूजिंग दिस वी कैन इंक्रीज द प्रोडक्शन ऑफ फ्रूट्स वेजिटेबल्स एंड अदर को क्रॉप्स क्रॉप्स कैन बी इंक्रीज इंक्रीज मेनी फोल्ड्स मेनी फोल्ड्स मेनी फोल्ड्स फोल्ड्स राइट, ये कई गुना तक बढ़ाया जा सकता है। तो एक तो ये हुआ कि फर्टिलाइजर का इस्तेमाल करके एज ए फर्टिलाइजर हम किसमें इस्तेमाल कर रहे हैं, ये इस्तेमाल कर रहे हैं एज ए फर्टिलाइजर, एज अ फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजर के रूप में हम इसका कई सारा इस्तेमाल कर सकते हैं और फूड सप्लाई में जो एक है एज ए फर्टिलाइजर वो ये यूज हो सकता है। दूसरा, फूड हमने प्रोडक्शन कर लिया तो इसको प्रिजर्व करने के लिए भी हमारे पास चाहिए, फूड क्रॉप जब लगता है तो इसको पेस्टिसाइड से बचाने के लिए, फंगस से बचाने के लिए जो इस्तेमाल किया जाता है वो भी केमिकल ही है, तो पेस्टिसाइड्स फंगिसाइड्स इन सब को बचाने के लिए भी जो इस्तेमाल किया जाता है वो भी क्या है, केमिकल ही है। तो हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं कि इसका इस्तेमाल एज पेस्टिसाइड्स, सेकंड इसका यूज हो सकता है पेस्टिसाइड्स के रूप में एज पेस्टिसाइड्स पेस्टिसाइड्स, फंगिसाइड्स फंगिसाइड्स के रूप में इसका इस्तेमाल हो सकता है, इंसेक्टिसाइड्स के रूप में इंसेक्टिसाइड्स के रूप में ये केमिकल का इस्तेमाल होता है। ये क्या करता है, ये सारा का सारा चीज विच प्रिवेंट द क्रॉप्स प्रिवेंट द क्रॉप्स फ्रॉम हार्मफुल बैक्टीरिया हार्मफुल बैक्टीरिया एंड डिजीज एंड डिजीज डिजीज फ्रॉम राइट डिजीज डिजीज एंड डिजीज एंड फ्रॉम हार्मफुल डिजीज bacteria and disease. So this pesticide, fungicides and insecticides all are made of chemicals, right na? ये prevent करता है बाहर के insect से भी और जितने bacteria harmful bacteria है disease है इन सब से भी ये करता है. It prevents from crops from what harmful bacteria, disease and insects as well. Insects हार्मफुल बैक्टीरिया एंड डिजीज, तो ये इस्तेमाल इसका भी होता है। अब जब फूड आपका बन गया तो इसको प्रिजर्व भी करना होता है, फूड को प्रिजर्व करना होता है तो प्रिजर्वेशन में भी इसका इस्तेमाल हो सकता है। सो प्रिजर्वेटिव्स प्रिजर्वेटिव्स आर मेड ऑफ केमिकल्स व्हिच विल बी हेल्पफुल which will be helpful helpful in preserve the food items like jam butter squash pickles you know for longer period तो ये भी है इसका इस्तेमाल होता है और इन सब के इस्तेमाल से हम इसको लंबे समय तक रखने में कामयाब हो पाते।
The contribution of the second type of contribution can be an arise second type of contribution can be considered as contribution of chemistry in health and sanitation. How it is helpful in health and sanitation? चलिए देखिए, बहुत सारे लाइफ सेविंग ड्रग्स जो है वो बनते हैं, many life saving drugs are made up by chemical composition such as medicine for pneumonia, pneumonia, dysentery are made of sulfa and penicillin इनकी वजह से बना है। और ये सब क्या है, केमिकल कॉम्बिनेशन है। सल्फा और पेंसिलिन का डिस्कवरी हुआ तो निमोनिया और डिसेंट्री जैसे बीमारी का खात्मा हो गया। इसी तरह से वैक्सीन का डेवलपमेंट हुई और वैक्सीन की वजह से स्मॉल पॉक्स पहले होते थे बहुत ज्यादा, स्मॉल पॉक्स होता था, कोलेरा होता था, ये सब जो कोलेरा और स्मॉल पॉक्स जो होता था, ये सारा चीज जो है इस वैक्सीन के डेवलप से, प्लेग ये बहुत बड़ा महामारी था पहले, और लाखों के लाखों लोग, पूरी पूरी मोहल्ले और विलेज साफ हो जाता था, लोग मर जाते थे। ये सब जो है ये अब पास्ट की बात हो गई, अब ये यहाँ से पूरी तरह से इरेडिकेट हो चुके हैं, ये पूरी तरह से ये गायब हो चुके हैं, अब ये पास्ट स्टेज की बात हो चुकी है। यानी अब इसमें ये सब जो है बीमारी, इसके लिए क्या लगा है हमने, वैक्सीनेशन करके और ये शुरू में ही इस तरह से इस बीमारी सबसे, स्मॉल पॉक्स, चिकन पॉक्स और ये जो होते हैं कॉलरा, प्लेग, इन सब के लिए पहले ही वैक्सीनेशन कर दिया जाता है। और वैक्सीनेशन किससे बना होता है, वो भी एक केमिकल कंपोजिशन है जो वैक्सीन के रूप में बच्चों को दी जाती है, और शुरू में ही तरह तरह के वैक्सीन दे दिए जाते हैं जिससे ये एंटीबॉडी डेवलप हो जाती है और इन सब बीमारी हो नहीं पाती। तो इस तरह से हमारे पास अभी जो है रिसेंटली दो मेजर जो बीमारी हो रही है वो है कैंसर और दूसरा है एड्स, जो बहुत ही जानलेवा है। कैंसर के लिए भी अभी क्या है कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन डेवलप हो पाई है जिसका नाम है सिसप्लेटिन एंड टैक्सोल। ये जो है ये अभी कैंसर में बहुत ज्यादा यूजफुल इन थेरेपी ऑफ कैंसर। ठीक है, कैंसर की थेरेपी में यूज हो रहा है, ये बड़े ही ज्यादा कारगर है और बहुत ज्यादा यूजफुल है। सिसप्लेटिन एंड टैक्सोल आर वेरी यूजफुल इन थेरेपी ऑफ कैंसर, कैंसर थेरेपी में इसका इस्तेमाल होता है। इसी तरीके से एड्स जो है वो हमारी एक बहुत ही अभी ज्यादा डेंजरस बीमारी हो गई है जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों की जाने जा रही है। तो इसमें कैंसर में एक एटीजेड का इलाज यूज किया जा रहा है। एटीजेड बहुत ही यूजफुल है। एटीजेड क्या है, इसका पूरा नाम एजियोटो एजियोडोथाइमिडाइन, ये इसका पूरा नाम है, ये इसका पूरा नाम है। और ये जो है ये एड्स में बड़ा यूजफुल है, यूजफुल इन ट्रीटमेंट ऑफ एड्स, राइट। तो इस तरीके से ये जो लाइफ सेविंग ड्रग्स है ये भी बनाने में और इस्तेमाल हो रहा है, और इस तरीके से ये जो है हमारे केमिस्ट्री, हमारे
लाइफ सेविंग ड्रग के लिए बड़ा ही यूजफुल है और उसमें इसका बहुत ज्यादा एप्लीकेशन हो रहा है। एनाल्जेसिक इज डेवलप्ड एनाल्जेसिक इज बीइंग डेवलप्ड व्हिच विल रिड्यूस द पेन। एनाल्जेसिक जेसिक व्हिच इज अ पेन रिलीफ टैबलेट, पेन रिलीफ मेडिसिंस आर डेवलप्ड यू नो। सिमिलरली एंटीबायोटिक्स एंटीबायोटिक्स